Hi guys! So today we are going to be doing some amazing recipes with California walnuts. So for all of you who don't know me, my name is Neha Deepak Shah and I love cooking. I have done a couple of live sessions on Cookpad India earlier, and I also did a no oven baking series, which was a very huge success to me because a lot of you recreated the recipes. So welcome everyone. Hello, hi Hetal, hello Avni, hello Devashriji, how are you all? So we will just wait for everybody to join. Before that, I'm going to give you a little brief about what we are going to be doing today. We are going to be doing some amazing recipes with walnuts. So the first recipe that we are doing today is beetroot walnut momos. Okay, so these momos, trust me, the momo skin that we are going to be making today, I don't think there is a better recipe than this because it is really nice. It's extremely, it's amazing. It's a very, very good recipe. Along with this, we will also be doing a spicy akhrot chutney to go along with the momos. So that, and hello everyone, good afternoon. And so walnut beetroot momos, spicy akhrot chutney, and I also have a surprise for you all. We are going to be making some amazing walnut baklavas. These are not ordinary baklavas. We are going to be shaping it very differently, and I'm sure that all of you are going to love it. So let's begin. We have a good number of people watching us, so chaliye shuruaat karte hain. If you guys have any questions, please put it in the chat box. If I don't read it because I'm working, you can put it again. Just paste your question again. Sometimes questions get, you know, missed, so don't worry, I will try to answer all the questions. Hello Deepa, hello Harita ji, how are you all? So we are going to start. First what I'm going to do is we are going to make the momo skin. Uske baad hum momo ki filling banayenge, and then we will make the baklavas, and last we will make the chutney. Okay, so baklavas are really special. This was the surprise, and I'm sure all of you are going to love it. So let's begin. The first thing, I'm going to flip my camera so you'll be able to see what is going on my cooking station. So here, don't worry, you can see me right now, but very soon you'll be able to see my station. Okay, so here you can all see my hand, you can see some beetroot here, and I'm going to show you my star ingredient, which is so here I have some amazing California walnuts. So one thing about walnuts, so I grew up eating walnuts. It was a compulsion. My mom gave us walnuts every day. She's also watching the live, so she knows. And so there's one thing, a handful of walnuts is going to make your everyday healthy, you know. I think everybody in the house should get into a habit of eating walnuts. It's very, very good for you. It's nutrient packed. And if there is somebody who doesn't like to eat walnuts as it is, which can be a possibility, you can always make amazing recipes and get them to eat walnuts. So here, these are walnuts. The first thing I'm going to do is first make the momo skin. So here I have some beetroot puree. So basically what I did was I pressure cooked the beetroot. After pressure cooking it, you cool it down and then you puree it. While pureeing the beetroot, always add a little bit of vinegar to it. Okay, so what vinegar does is vinegar will stabilize the color, and whenever you're going to be making anything with beetroot, it will not lose the color. So that little vinegar will make all the difference. Hi, hello Shobha ji, good evening to you. Okay, so what I have done here is, here I have mixed half beetroot puree and half water. This is about
50, this is about 50 grams. So 50 grams means 50 ml. So when I say 50 grams, see 1 gram, 15 grams is equal to 15 ml, which is basically 1 tablespoon. So for all of you who want to calculate it in tablespoons and cups, you can. By the way, a measuring spoon or a cup is, a measuring scale is a very good investment. So for all of you who like cooking, get a nice, not so expensive measuring scale. So I have one which is not very expensive. It's been with me for a really long time. So here, I have the beetroot puree here. I'm going to be cooking this. So I'm going to be heating this up. So what I'm going to do is, I'm going to do this on the gas and bring it back here. It will just take 2 minutes. In the meanwhile, here I have some flour. So you can use maida or you can use your whole wheat flour. It doesn't matter. The same thing works out amazingly even with the whole wheat flour. Okay, so it will work out just perfectly. Don't worry about that. So, okay. One tablespoon is equal to 15 ml, which is nothing but 15 grams. You know, so for water, for anything liquid like water or juices or anything, it is ml is equal to gram. So, in terms of grams, this is the equal amount of flour. So, this is also 50 grams of flour. So, 50 grams of flour and 50 grams of beetroot puree mixed with water. That is what I have taken. Now, coming to the... okay, guys who have just joined now, I'm going to tell you how much kya bana rahe hain. We are making beetroot and walnut momos. Here, I have cooked my beetroot juice along with some water. I've also added a little bit of salt in this. Here I'm adding flour. You can use all-purpose flour, which is maida, or you can use whole wheat flour. Now after the beetroot juice has come to a boil, you need to mix your maida in. This is a very unique way of making momos. I'll tell you why your dough will be better. Okay? So whenever you're going to make momos like this method, your momos will turn out melt in mouth. ठीक है? See what happens is जब हम आटा लगाते हैं, you will never be able to put इतना सारा पानी और liquid into your आटा. Okay? By doing this method, you will be able to incorporate a lot of liquid. Okay? And the moment there is a lot of hydration in your dough, automatically this is going to be nice and amazing. So here you can see right now it is all looking like crumbly dough. It is not looking like momo ka atta. So don't worry. It's just a matter of a few seconds and it is going to start looking like a wonderful dough. So here I'm taking a parath. Now transfer all of this into a parath. Okay. So here we've transferred everything into a parath. Remember you have to do this while it is still warm. Theek hai? जब ये गरम है तभी ये करना है. You have to do this while it is still warm. So now I'm mixing this all up. It will get mixed and combined. You don't need to add anything, no extra, you know, water, flour, nothing. So here you can see it is all turning out. Okay, in case your dough is slightly sticky, which is a possibility. Okay, because I took a little extra liquid. So just add 1 tablespoon of flour, but not more than that. Okay, not more than that. So I'm going to add 1 tablespoon of flour only. So here I'm just sprinkling some flour on it. And now you start kneading it. Okay, so like that, you need to start kneading it. Guys, I'm telling you, this is going to be the best momo skin that you have ever had. This is a promise. It's really good. So, hello Gauri ji. Hello Asmita ji. Hello Meenakshi ji. So, you have to knead this for about 2 to 3 minutes. Only 2 to 3 minutes, not too much.
just get everything off your hand. There is no artificial color, nothing, just natural beetroot. The color of the beetroot is going to give you the super nice you know, color to the beetroot's the momo skin. Okay, so here this is nice and ready now. You can see it has become nice and soft. Okay, now at this point you will not cover this dough, because the thing is that ye jo dough hai, it is still a little hot. Okay, so you don't have to cover it. So please don't cover it. Okay, we will need it again after 5 minutes, but don't cover it. Okay, leave it open. Leave it open until it cools down. Just leave it there. Now coming to our star ingredient, which is the walnuts. So guys, walnuts are very versatile. You can use them in desserts. You can use them in anything savory. Basically, you can incorporate that. You can incorporate walnuts in multiple things like chutneys. You can use it for desserts. Obviously, chocolate and walnut is like a match made in heaven. So obviously, you can use it for desserts and stuff. But I think, you know, using it, I love momos. And you know, usually people think that momos are unhealthy, but today we are going to make it nutrient packed and we are going to incorporate lots of protein into it. So obviously, you know, walnuts are a good source of protein. They have lots of, you know, minerals and vitamins. So what I'm going to do is, here I have a chopper. This chopper is a super magical chopper. I love it. So what I'm going to do is, I'm going to add my walnuts to the chopper. See, I don't want to powder the walnuts because I like the nuttiness and I like the bite that is there. Sorry, I'm not going to overfill this. I got overexcited and I started overfilling it. But please don't do that. Now, what I'm going to do is, I'm going to chop these. So, before, yeah, okay, perfect. So, now I'm going to chop these up. Okay, you see? Just a couple of seconds and they will get chopped like magic. Okay, some more. Okay, I think this is okay. This is perfect. You know, so it's not become super powdery and it has just chopped perfectly. So what I'm going to do is, first we are going to make the filling. So now for the filling, I'm going to be using walnuts. So here are the walnuts and I have a couple of more ingredients. So here I have some homemade paneer that I made in the morning. So it's nice and crumbly. It is just chhena actually. It's not even paneer. I have some onions. So here are the onions. Guys, this recipe, you are going to love it. Trust me. I have some purple cabbage here. So now what we are going to do is, we are going to mix everything and make a nice filling. Okay, so we start by mixing everything into a parat or a plate, however you like it. So we start with some paneer. So here I have some paneer. To this, I'm going to be adding some onions. Don't add too many. Okay, so here is the onion. It's all fine chopped. I use the same chopper to chop everything. Some cabbage. It's optional. You can put whatever vegetables you like. So feel free to put anything. By the way, all of you who have just joined right now, I'm going to give you a recap. We are making beetroot and walnut momos. Along with the momos, we are going to make a spicy akhrot ki chutney. And the third thing that we are going to make, which is a surprise, is a walnut baklava roll. This is not an ordinary baklava. You guys are going to love it. It is, it's really amazing. Shreya, this chopper is amazing, you know, it's super nice. Maybe later at some point I will post what chopper I'm using as well. By the way, a lot of you can get a chance to win these choppers too, because right after this live session, somewhere around Tuesday or Wednesday, we are going to have a contest which is going live and we are going to have lots of winners by California Walnut. So guys, stay tuned for that as well. Even that is something that's going to come up very, very soon. So here I have this. Now what I'm going to do is, I'm going to add ginger, garlic,
green chili to this. So just give me 1 second, guys. Okay. So here, I was searching for the ginger. I don't know where it went. I was looking all over. So here, I have the ginger, garlic, and green chili. So in this goes. Now to this, I'm going to be adding some salt. So in goes the salt. You can add some black pepper. So it's up to you. So just a little bit of black pepper, we won't be adding too much. Here is the black pepper. Okay, now I'm going to be mixing all this up to make a nice filling. Okay, in case your cabbage and onion is very watery, what you can do is thoda sa namak aap pehle dal ke use nichod sakte hai to remove the excess moisture. But don't remove too much moisture, otherwise your momos are going to become very dry. Okay, and you don't want that. So here you can see that the filling is ready. You don't need to cook it, nothing. Jab hum ise steam karenge, automatically it's going to get cooked. So here it's starting to look very nice. You can see it has a nice color. You can taste a little bit. It's perfect. Wow. So what I love about this filling is that walnut gives it a very good crunch. Adds a very good nutty flavor, which is very unique. So I was saying that the best thing about this filling is that it has a very nice nutty feel. Walnut gives it a very good flavor and paneer complements it. Okay, so you can use paneer and walnut in a combination to even make tikkis. It'll taste very nice. So now these are ready. I will show you my wrapper. So my wrapper ka dough is also ready. Here, you see this? Amazing. You can see how nice and smooth and soft this is. Okay, so now what I'm going to do is I'm going to take it onto the platform and knead it a little bit. Isko aap halka sa knead kare is tarha. Just knead it a little bit just to make it more soft and pliable. Here we are just developing the gluten. So everyone knows that wheat has gluten, and aap usko jitna knead karenge utna wo pliable aur gluten develop hoga. Plus by adding hot water, which we already did, you have already activated the starches. So starches will make it soft. For all of you who have just joined, don't worry, this session is going to be saved, so you'll be able to see the starting part later. But don't miss aage ka session, because it is going to be lot of amazing things that we are going to be making. So here I have already done this. Here you can see that the dough is nice and ready. Now to cut the dough, what we are going to do is we'll just remove this. It's a little bit of paneer. Okay, amazing. By the way, happy Makar Sankranti, guys. Makar Sankranti is just over, and a lot of you are celebrating Lohri or Makar Sankranti or Pongal or Bihu in different parts of the country. Basically, we are all celebrating harvest. So, walnuts typically in India, obviously in India we have Kashmir, which is the walnut growing region. But apart from that, there is no other walnut growing region. So a lot of walnut in India is coming from the US, which is California. Just like in India, we have Kashmir, which is the highest walnut growing region. Similarly, we have California in the US, which is the walnut growing region. You have exceptional walnuts in California. They're very sweet. They don't turn rancid. You can store it in the refrigerator in an airtight container. That's the best way to store walnuts. So here I have made this into a nice long log. Now what I'm going to do, so by the way, my steamer is already on. So now what I'm going to do is dough has come to room temperature, guys. Aur ye jab room temperature pe aa jaye uske baad hi karna hai.
So here I'm going to cut it into small pieces just to get equal weight. Okay, so here I have cut it into equal pieces. This is about 10 grams each. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah, it's about 10 grams each. Just giving you a reference point. जो भी लोगों को एक्यूरेट होना पसंद है उनके लिए है ये. सो आई एम गोइंग टू शो यू अ फ्यू. आई एम गोइंग टू कीप टू और थ्री हियर. बाकी का जो डो है उसको प्लीज कवर्ड रखिए. नाउ यू नीड टू कीप द डो कवर्ड. अब इसको खुला नहीं रखना है. हेलो रुन्नु जी, विश यू द सेम, थैंक यू. सो हियर नाउ वी हैव टू स्टार्ट रोलिंग इट. सो हियर आई हैव माई चकला. ओके, सो वॉट वी आर गोइंग टू डू इज I'm taking a little bit of atta on the side just to keep. Okay, don't put too much atta also. I'll tell you why not to put too much atta. Okay, bas ek bar hum ise aate mein dip karenge, just one time. So just once, isko wapas abhi dip nahi karna. Okay, and I will tell you the reason why isko wapas dip nahi karna hai. So here we are going to start rolling it out. Here you start rolling it. Okay, so why I said कि आप इसको वापस dip मत करिए, because see what happens is जब हम इसे बेलते हैं the atta will get spread throughout. Okay, हमें इसके edges को चिपकाना है and just so that ये वापस बराबर से चिपक जाए, इसके लिए वापस आटा नहीं लगाना है because it will get dry. ठीक है, dry हो जाएगा बहुत, इसलिए वापस आटा नहीं लगाना, हमें इसे roll करना है. See, मोमोज का मजा, यू ओनली enjoy मोमो. By the way guys, this is a natural color. A lot of you have been commenting that the color is beautiful. And trust me, this is all natural and it is because of beetroots. Beetroots and walnut together is a classic combination, whether it is salad or anything. Okay, so please try to incorporate natural colors into your food. Eat the rainbow. You know, add lots of nutrients and nothing better than putting natural ingredients. So, isliye the color comes from beetroot. So, thank you guys. So, here it's a nice beautiful skin. Okay, now you will see that idhar to phir bhi aata dikh raha hai. When I flip it, aapko aata nahi dikh raha hai. Right? It has become nice and usse sara aata absorb kar liya hai. So, now, by the way, my steamer is on guys. Theek hai? But main abhi nahi steam karungi. मैं आपको ये स्टीम करके दिखाऊंगी भी. सो ओके, व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू टेक सम फिलिंग एंड पुट इट इन द सेंटर. ठीक है, फिलिंग को सेंटर में डालिए. आई एम गोइंग टू शो यू द इजीएस्ट वे टू मेक द मोमो फोल्ड. ठीक है, सो हियर अच्छा, थोड़ा सा डालने के बाद उसको कॉम्पैक्ट कर दीजिए. ठीक है, जस्ट लाइक दैट. नाउ व्हाट यू डू इज आप इसको पिकअप करिए इस तरह और इस फ्लैप को इस तरह. ठीक है, इसे सेंटर में से पिंच करिए, सेंटर बिल्कुल बीच में. मैंने कोई पानी नहीं लगाया गाइज, देर इज नो वॉटर. ओके, सो देर इज नो वॉटर एट ऑल. सो यहां पे ये देखिए, हियर मैं इधर से जैसे हम साड़ी के प्लीट लेते हैं बिल्कुल उस तरह एक प्लीट लेके उसको यहां प्रेस करिए, जस्ट लाइक दैट. ओके, हम चार से पांच प्लीट्स लेंगे. ये थर्ड प्लीट हो गई, ये फोर्थ प्लीट हो गई और ये फिफ्थ, ये इस तरह. ओके, नाउ इम्पॉर्टेंट, आप इसको यूं टर्न करिए, अपनी फिलिंग को अंदर दबाइए. ठीक है, जस्ट जैसे हम साड़ी की प्लीट लेते हैं उसे आगे लीजिए एंड पिंच इट. दोनों हाथ यूज करने हैं, यहां से इसको लेकर यू पिंच इट इस तरह. ओके, नाउ बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो मैं बता रही हूं, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो व्हाट यू नीड टू डू इज लास्ट प्लीट आपने ले ली, उसके बाद यू प्रेस इट टू रिमूव ऑल द एयर. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यू हैव टू रिमूव ऑल द एयर. ठीक है, सो हियर यू कैन सी. अच्छा, ये पूरा हो गया, उसके बाद टॉप को वापस एक बार अच्छे से पिंच करिए ताकि ये खुल ना जाए. ओके, इट्स दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. And you can see that you have a nice, beautiful, pretty looking, you know, momo. So, this is one way. Okay, अब आप इसको बना के you can just keep it like that. ठीक है, आपको इसको तुरंत steam करने का जरूरत नहीं है,
व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज मैं प्लेट पे इसको रखती जाऊंगी. आई विल शो यू कपल ऑफ फॉल्स. ओके सो आई एम जस्ट गोइंग टू कीप इट ऑन टू अ प्लेट. नाउ आई एम गोइंग टू शो यू सेम वाला फोल्ड एक बार और. ठीक है, तो सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको कहा, आई एम गोइंग टू रिपीट एवरीथिंग दैट आई एम टॉकिंग. सबसे पहले इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, ट्रस्ट मी, लोग नोबडी टेल्स यू दिस, बट आटे को सिर्फ एक बार डिप करना है सूखे आटे में. डोंट डिप इट ट्वाइस. डिपिंग इट ट्वाइस यू आर गोइंग टू मर्डर इट, सो प्लीज डोंट डू इट. ठीक है, सो यू स्टार्ट रोलिंग इट आउट. इसको रोल आउट करिए. ओके, लॉट ऑफ जो प्रोफेशनल मोमो मेकर्स होते हैं या डिमसम मेकर्स होते हैं, व्हाट दे से इज कि एजेस पतली होनी चाहिए सेंटर से. आई डोंट थिंक बहुत फर्क पड़ेगा इस प्रोसेस में, बिकॉज आपका जो आपका डो है वो इतना सॉफ्ट होगा, द डो विल बी सो सॉफ्ट दैट यू आर नॉट गोइंग टू फील कि इट इज आटा आटा. वैसा कोई आपको फीलिंग नहीं आएगा. सो बट जितना आप कोशिश कर सकते हैं, एजेस थोड़े पतले रखिए कंपेयर टू द सेंटर. ठीक है, कोशिश करिए कि जो एजेस हैं वो थोड़े ज्यादा पतले हैं सेंटर से. एंड इसका भी मैं आपको रीजन बताऊंगी क्यों. क्योंकि क्या होता है, जब हम मोमोज को ऊपर ज्वाइन करते हैं तो वो डबल हो जाता है, राइट. सो जो ऊपर की स्किन है, ताकि वो थोड़ी आटे आटे जैसी ना लगे, इसलिए वी आर डूइंग दिस एंड इट्स अ रियली इंपॉर्टेंट स्टेप. सो हियर इट्स लुकिंग ब्यूटिफुल, अमेजिंग. ओके, सो फॉर ऑल ऑफ यू हु डोंट नो मी, आई ऑल्सो हैव एन इंस्टाग्राम पेज गाइज. माई इंस्टाग्राम हैंडल इज नेहा दीपक शाह. देर आर ओवर 200 रेसिपीज एंड लॉट्स ऑफ वीडियोज दैट आई शेयर एवरी डे. सो प्लीज डू चेक आउट माई इंस्टाग्राम पेज ऑल्सो गाइज. देर इज लॉट्स ऑफ रेसिपीज एंड ऑब्वियसली देर आर लॉट्स ऑफ रेसिपीज ऑन माई कुक पैड पेज प्रोफाइल एज वेल. So here, you can see, I've made it nice. Okay, you can see my fingers at the bottom, right? इसका मतलब the dough is, ये मैंने काफी पतला बेला है, बहुत मोटा मत बेलिए. ठीक है, अगर आप इसको बहुत मोटा बेलेंगे, you won't enjoy it as much. ठीक है, so ये जो हमारी पनीर, walnut and cabbage, basically walnut and mixed vegetable filling है, हम इसे center में डालेंगे. By the way, guys, I have some amazing walnut recipes also. We had made a purple cabbage and walnut ka soup, which is amazing. There's a roasted pumpkin and walnut fresh pasta that we made, which is also super nice. These momos, obviously, you are seeing here. And there are plenty of recipes, guys. Bahut saari recipes hai. Okay, now, a lot of you, jab bhi aap koi cheez fold karte hain, aap yahan paani lagate hain. प्लीज मत लगाइए मोमो में, आप उसका शेप बिगाड़ देंगे. सो अगेन उसको थोड़ा सेंटर में ऐसे लीजिए. जस्ट मेक श्योर इट्स ऑल इन द सेंटर. बी पेशेंट, स्पीड पिकअप हो जाएगी वंस यू गेट यूज टू इट. ओके, सो द फर्स्ट थिंग इज सेंटर पिंच करना है. सेंटर पिंच किया आपने, उसके बाद प्लीट्स लीजिए इस तरह. यू सी दिस, यू प्लीट इट हियर एंड यू पिंच. Pleat and pinch, this is your method. ठीक है, same cheese on the other side. Pleat, pinch. इसको बिल्कुल इस तरह आपको करना है. Thank you, Deepa ji. I'm so glad you like all the recipes that I've been putting. So here, okay. लास्ट वाले को करते टाइम पे हवा, एयर निकालना है. यू सी मेरे मोमो में कोई एयर नहीं है. ठीक है, अगर हवा होएगा तो मोमो टेयर होता है. बिकॉज व्हाट हैपेंस इज फिलिंग के अंदर जो लिक्विड होता है वो स्टीम बन जाता है. स्टीम बनता है तो थोड़ा फूलता है, थोड़ा फूलता है तो फट जाने के चांसेस होते हैं. इसके लिए यू नो ऑलवेज रिमूव द एयर आउट. सो हियर यू कैन सी इट्स अ नाइस ब्यूटिफुल लुकिंग मोमो. सो हियर वी मेड टू ऑफ दीज. आई एम गोना शो यू सम मोर शेप्स. सो हियर नाउ कमिंग टू अगेन, ये हमारा डो है. आई एम गोइंग टू कीप ऑन रिपीटिंग द प्रोसेस गाइज. प्लीज आप इसे एक ही बार डिप करिए फ्लावर में, डोंट डिप इट ट्वाइस. मैं आपको एक शेप और दिखाऊंगी जो बहुत ईजी है, बहुत ही ईजी है. एंड ऑब्वियसली क्लासिक शेप तो दिखाऊंगी ही, जो गोल वाला होता है. सो हियर
अमेजिंग. एक ही बार फ्लावर में डिप करना है एंड देन रोल इट आउट. प्लीज बी पे ओके. यू कैन यूज अ प्रेसिंग वाला भी, जो रोटी बनाने के लिए हम यूज करते हैं चपटा करने के लिए, आप वो भी यूज कर सकते हैं थोड़ी मेहनत बचाने के लिए. डोंट पुट फ्लावर अगेन. आप फिर से एक और बार इस पे आटा मत लगाइए. ओके. ओके, दिस इज ग्रेट. एजेस थोड़े से पतले रखिए गाइस. जस्ट कीप द एजेस अ लिटिल थिनर देन द सेंटर. ठीक है, तो साइड वाले पे थोड़ा सा बेलन चला दीजिए जस्ट लाइक दैट टू मेक श्योर इट इज थिनर. इट्स ओके अगर वो एकदम परफेक्ट सर्कल नहीं होगा, इट्स फाइन. यू सी इट्स क्वाइट थिन, यू कैन सी माई फिंगर्स. सो हियर दिस इज ग्रेट. ओके, एक और चीज, जब हम बेलते हैं यू कैन सी यहाँ पे थोड़ा आटा आटा है, लेकिन ये वाला साइड थोड़ा सा ज्यादा मॉइस्ट होता है जो नीचे होता है. ओके, सो अंदर वाली साइड पे पुट द फिलिंग. ओके, सो हियर इन गोज द फिलिंग, इन गोज द फिलिंग. डोंट ओवर फिल. इवन आई गेट समटाइम्स आई गेट वेरी एक्साइटेड, आई फिल टू मच. डोंट ओवर फिल, ये भी एक रीजन है. बाय द वे गाइज, यू कैन पुट धनिया ऑल्सो. आई समहाउ फॉरगॉट, बट यू कैन पुट धनिया ऑल्सो इन द फिलिंग. धनिया एड्स अ वेरी गुड फ्लेवर. ओके, सो हियर हमने इसे अच्छे से फिल कर दिया है, ओवर फिल नहीं करना है. नाउ यू पिक दिस अप. ओके, मैं एक अलग शेप दिखा रही हूं अभी. सो हियर पिंच इट इन द सेंटर गाइज, पिंच इट इन द सेंटर. ठीक है, पिंच करने के बाद इस तरफ here you just pleat and pinch. Okay, pleat and pinch, pleat and pinch, pleat and pinch. Okay, ये हो गया इस तरफ. You can see यहाँ पे एक C बन गया है. Now हम इसे उल्टा करेंगे. ठीक है, उल्टा करने के बाद you pleat and pinch, you pleat and pinch, you pleat and pinch, you pleat and pinch, यू प्लीट एंड पिंच. यहां से एयर निकालेंगे एंड यू सी यू हैव अ नाइस ब्यूटिफुल एस. सो हियर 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 यू कैन सी इट्स अ नाइस प्रिटी शेप. ओके, अच्छा लग रहा है. वील मेक वन मोर ऑफ द सेम शेप एंड देन आई विल शो यू द राउंड वाला शेप जो क्लासिक मोमो का शेप होता है. सो हियर, सो हेलो एवरी वन हु हैव जस्ट ज्वाइन, माई नेम इज शेफ नेहा दीपक शाह एंड आई लव कुकिंग. अ लॉट ऑफ यू मस्ट हैव सीन माई नो अवन बेकिंग सीरीज ऑन कुक पैड. इट वॉज अ ह्यूज सक्सेस बिकॉज अ लॉट ऑफ यू रीमेड दोज डिशेज एंड इट मेक्स मी वेरी हैप्पी. टूडे वी आर डूइंग दिस वर्कशॉप इन एसोसिएशन विथ कैलिफोर्निया वॉलनट्स. सो यहाँ पे व्हाट आई एम मेकिंग इज बीटरूट एंड वॉलनट मोमोज. सो हमने यहाँ पे बीटरूट, ऑब्वियसली हम जानते हैं कि यू नो बीटरूट काफ़ी लोग पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इस तरह अगर आप बीटरूट को रैपर में यूज़ करेंगे तो ऑब्वियसली बीटरूट के न्यूट्रिएंट्स तो आपको मिलेंगे ही. अपार्ट फ्रॉम दैट इट इज़ ऑल्सो एडिंग अ ब्यूटिफुल कलर. सो ऑब्वियसली ये कहा जाता है दैट यू ईट विद योर आइज फर्स्ट. कोई भी चीज़ बहुत ब्यूटीफुल दिखेगी तब ऑटोमेटिकली आपको उसको खाने का मन करता है. सो हियर वी आर मेकिंग सम सुपर स्टनिंग मोमोज टुडे. दिस इज माय फेवरेट रेसिपी बाय द वे. आई लव इट. मतलब आई डोंट थिंक देयर इज एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड दैट आई, एनी फूड इन दिस वर्ल्ड दैट आई लव बियॉन्ड मोमोज. आई लव मोमोज एंड नूडल्स एक्चुअली. But here, so this is done. By the way, मैंने जो अपना steamer है वो already लगा दिया है. Okay, I am also like parallelly, ये मैंने steamer पे already plate रखी हुई थी, उसे मैंने निकाल लिया है क्योंकि वो बहुत गर्म हो गई थी. And ideally steamer में उसकी plate मत रखिए. So here
ये हो गया है रेडी. नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज सेम थिंग, हम फिलिंग डालेंगे. ठीक है, सो फिलिंग जाएगी सेंटर में. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू मेक द क्लासिक राउंड शेप. ठीक है, क्लासिक राउंड शेप के लिए फ्लैप को इस तरह उठाइए. नाउ सेम, आप प्लीट इसको, इस हाथ को मत मूव करिए. ओके, प्लीट करते जाइए, करते जाइए इस तरह, इसे दबाते जाइए, प्लीट करते जाइए, प्लीट करते जाइए इस तरह. ओके, सो इसे मैं, ये देखिए, इस तरह हमें प्लीट करते ही जाना है. एंड टुवर्ड्स द एंड आप देखेंगे यहाँ पे एक अच्छा सा राउंड बन जाएगा, उसे आप पिंच कर दीजिए. ये रहा जो हमारा क्लासिक राउंड शेप होता है वो. ओके, सो सुषमा जी, हम फिलिंग में, यहाँ पे जो मेरी फिलिंग है इसमें हमने अखरोट लिया है, यानी कि वॉलनट्स, सो लॉट्स ऑफ वॉलनट्स. पनीर है, प्याज है, कैबेज है, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन है, सॉल्ट है और ब्लैक पेपर है. इसमें कोई अजीनोमोटो नहीं डाला है, कुछ भी आर्टिफिशियल नहीं डाला है, ओनली नाइस नेचुरल हेल्दी इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं. ये जो हमारा स्किन है, इसमें आप आटा यूज कर सकते हैं या फिर मैदा यूज कर सकते हैं. बीटरूट की हमने प्यूरे यूज की है. मैंने एक टिप दी थी कि जब भी बीटरूट की प्यूरे बना रहे हैं उसमें थोड़ा सा विनेगर डालिए. जैसे ही आप विनेगर डालेंगे ऑटोमेटिकली वो बहुत स्टेबलाइज होके इट बिकम्स, उसका जो कलर है वो उड़ेगा नहीं. मतलब ऑब्वियसली नेचुरल इंग्रेडिएंट है, इसमें कोई एडिटिव नहीं है, थोड़ा कलर फेड होगा लेकिन फिर भी स्टीमिंग के बाद भी कलर काफी रिटेन होगा. ओके, सो हियर एक और आपको मैं राउंड वाला शेप बना के दिखाऊंगी. आप अगर कोई और शेप देखना चाहते हैं गाइज, यू कैन लेट मी नो, आई'ड बी हैप्पी टू शो द अदर, मतलब अदर टाइप्स ऑफ फोल्डिंग्स एज वेल. ओके, जो ये मोमो की स्किन है ये हमने बीटरूट के जूस से बनाई है. बहुत यूनिक तरीके से बनाई है. नॉर्मल जैसे आटा लगाते हैं वैसे आटा नहीं लगाना है. व्हाट यू नीड टू डू इज, आप बीटरूट का जो जूस है विद अ लिटिल बिट ऑफ वाटर, आप उसे पहले गर्म करिए, जब वो बॉइल हो जाए उसमें थोड़ा सा नमक डालिए. नमक डालने के बाद में व्हाट यू नीड टू डू इज बेसिकली आप उसके अंदर आटा डालिए और उसे मिक्स करिए. आप देखेंगे कि पानी जो है वो सारा आटा जो है वो सारा पानी अब्सॉर्ब कर लेगा एंड उसको बाद में नीड करना है. आप देखेंगे इतनी सॉफ्ट स्मूथ डो बना है. राइट, सो हियर नाउ अगेन हम स्टार्ट करेंगे. सो यहां से फ्लैप को उठाना है और प्लीट लेते जाइए इस तरह. आप इसे प्लीट करते जाइए. ओके, अगर आप इसे जैन बनाना चाहते हैं तो आप अनियन को स्किप कर सकते हैं, कैबेज, दोनों कैबेज को थोड़ा बढ़ा सकते हैं. सो हियर एंड ये लास्ट प्लीट इस तरह एंड वी विल बी पिंचिंग इट. बस इस तरह पिंच करना है एंड यू हैव द क्लासिक मोमो का शेप. लेकिन जो मेरा फेवरेट है वो है ये शेप. मुझे ये बहुत खूबसूरत लगता है, इट लुक्स वेरी वेरी ब्यूटिफुल. ओके, सो लीशा जी, ये फिलिंग कुक्ड नहीं है क्योंकि हम मोमो को स्टीम करेंगे, इसलिए कुक करने की जरूरत नहीं है. ओके, सो मैं एक और बार जो मेरा फर्स्ट वाला शेप है, जो मेरा फेवरेट शेप है, वो मैं आपको बना के दिखाऊंगी. सो हियर ये आटा पहले फ्लैट करना है. आई नो गाइज आई हैव बीन रिपीटिंग इट, बट ये प्रैक्टिस की बात है. जब आप इसे प्रैक्टिस करके यू विल मेक इट मल्टीपल टाइम्स, यू विल गेट अ हैंग ऑफ इट. इट्स वेरी ईजी, सबको बहुत पसंद आता है. ये मोमो का जो रैपर है बिल्कुल भी चुई नहीं होगा, मतलब ये खा के आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप आटा आटा खा रहे हैं. इट इज अमेजिंग, बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये. और मैं ये इसलिए नहीं कह रही क्योंकि मैं बना रही हूँ, ये बहुत लोगों ने ट्राई की है, ओवर 1000 पीपल हैव मेड दिस. सो या, सो इसके
आपको बहुत सारे फिलिंग के ऑप्शंस मेरे इंस्टाग्राम पेज पे भी मिलेंगे. मेरा इंस्टाग्राम का जो हैंडल है वो है नेहा दीपक शाह. एंड देर आर लॉट्स ऑफ वॉलनट रेसिपीज ऑन द पेज. साथ ही साथ इफ यू गो टू कैलिफोर्निया वॉलनट्स का पेज, उस पर भी आपको बहुत सारी रेसिपीज मिलेंगी. वी हैव अ वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्टेस्ट कमिंग अप जिसमें वील बी हैविंग 50 विनर्स. सो प्लीज डू पार्टिसिपेट. वील बी अनाउंसिंग द कॉन्टेस्ट वेरी सून. इट्स फॉर ऑल ऑफ यू टू पार्टिसिपेट, विन, सो दैट वी कैन ऑल बॉन्ड एंड शेयर द लव ऑफ फूड. सो हियर मैंने इसे काफी पतला बेला है, आप देख सकते हैं रोटी जितना पतला बेलना है. ठीक है, जो एजेस हैं हल्के से पतले रखिए कंपेयर टू द सेंटर. सो ये रहा, थैंक यू रचेता. सो हियर मैं इस पे यहां सेंटर में फिलिंग डाल रही हूं. ओवरफिल नहीं करना है गाइस, ओवरफिल बिल्कुल नहीं करना है. सो यहां पे सेंटर सबसे पहले पिंच करना है. सेंटर पिंच हुआ, ओके. उसके बाद यहां पे साइड से प्लीट्स लेते जाएं, जैसे मैंने आपको प्लीट्स दिखाई हैं बिल्कुल उस तरह. इसे यहां इस तरह प्लीट लेते जाइए और पिंच करते जाइए. सेम चीज, यहां प्लीट लीजिए, पिंच करिए, प्लीट लीजिए, पिंच करिए, प्लीट लीजिए. और ये लास्ट वाला, इसको सील करने से पहले सारी हवा निकाल दीजिए. ओके, सो सारी एयर निकाल देनी है. ऊपर टॉप को अच्छे से सील करना है एंड यू हैव अ नाइस ब्यूटिफुल शेप विच इज रेडी. एस वाला शेप रिपीट करूंगी मैं सुमन जी आपके लिए. सो हियर ये रहा, एक लास्ट वाला ये शेप मैं रिपीट करके दिखा रही हूं. सो हियर इसे फ्लैट करिए. जैसे कि मैंने कहा, बस एक ही बार आटे में डिप करना है, वापस डिप नहीं करना है. अगर आपका आटा सही लगा है तो आपको नहीं जरूरत पड़ेगी डिप करने की. ओके, सो आटे के प्रोपोर्शन में टुवर्ड्स द एंड वापस एक बार रिपीट करूंगी. लास्ट में रेसिपी का रिकैप भी दूंगी मैं. गाइज इसके बाद हम एक बहुत इंटरेस्टिंग रेसिपी बनाने वाले हैं जो है वॉलनट बकलावा. इट्स नॉट एन ऑर्डिनरी बकलावा, बहुत यूनिक बकलावा हम बनाने वाले हैं. और साथ ही साथ एक स्पाइसी अखरोट की चटनी भी बनाने वाले हैं. सो डोंट गो एनीवेयर. ओके ओके, मैं इसे स्टीम कर दूंगी. मैं इसे अभी स्टीम कर दूंगी. पहले मैं सोच रही थी कि बाद में करूं चटनी बनाने के टाइम पे, बट आई विल जस्ट स्टीम इट. ओके एक्चुअली नो, आई विल नॉट स्टीम इट, सॉरी गाइज. मैं इसे स्टीम अभी नहीं करूंगी. हम पहले बकलावा बनाएंगे फिर उसके बाद इसे स्टीम करेंगे. बट आप इसको एक घंटे तक रख सकते हैं, एक से डेढ़ घंटे तक बिना स्टीम किए. मैं आपको बताऊंगी मैं कैसे रख रही हूं. सो हियर यहां पे बिल्कुल सेंटर में आई एम प्लेसिंग ऑल द फिलिंग. ओके, फॉर ऑल ऑफ यू डोंट वॉन्ट टू यूज पनीर, यू कैन स्किप द पनीर. प्लीज पुट वॉलनट्स. हियर आई एम शोइंग द एस वाला शेप अगेन. हियर पहले सेंटर में पिंच करना है. ओके, फर्स्ट साइड यहां पे यू प्लीट एंड पिंच, प्लीट एंड पिंच, प्लीट एंड पिंच, प्लीट एंड पिंच. ये पहला साइड हो गया. ठीक है, इसके बाद आप इसे उल्टा करेंगे. ये ही सेम चीज इस तरफ रिपीट होगी. सो यू प्लीट एंड पिंच, यू प्लीट एंड पिंच, इस तरफ लेते जाइए उसे आप. ठीक है, हियर एंड यू हैव अ नाइस ब्यूटिफुल एस शेप. ओके सो ओके, आई होप कि बहुत क्लियर है. एंड थैंक यू, आई एम सो हैप्पी दैट यू गाइज आर लाइकिंग द लाइव सेशन. आई होप कि मैं आपके साथ और बहुत सारे सेशंस करूं. सो हियर इज इन दिस लुकिंग नाइस. नाउ हमें इसे स्टोर करना है. सो स्टोर करने के लिए व्हाट यू नीड टू डू इज आप एक मतलब एक प्लेट ले लीजिए, ट्रे ले लीजिए, कुछ नीचे लगाने की जरूरत नहीं है. ये सारे जो हमारे मोमोज हैं उनको एक के बाजू में एक रख कर इसके ऊपर, ओके जस्ट मेक श्योर बराबर से आपने सील किया है, इसके ऊपर जस्ट पुट अ कपड़ा, नहीं तो ये सूख जाएगा. सो जस्ट पुट अ कपड़ा
एकदम जो हल्का सा गीला कपड़ा होता है, डैम्प कपड़ा, आप एक डैम्प कपड़ा रख दीजिए एंड यू कीप इट असाइड. हम इसे थोड़ी देर में स्टीम करेंगे. इन द मीनवाइल, ओके, इसे जब हम स्टीम करेंगे उससे पहले व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू शो यू द अमेजिंग बकलावास जो हम बनाने वाले हैं. ये भी बहुत यूनिक तरीके से बनेगा. आई एम श्योर कि आप में से काफी लोगों ने इसे पहले नहीं देखा होगा. सो आई एम होपिंग कि आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा. सो यहाँ पे मेरे पास कुछ फिलो शीट्स है. ये फिलो शीट्स की मोना जी मैं आपको वापस दिखाऊंगी. आई विल शो द राउंड शेप अगेन. ओके, बिफोर स्टीमिंग जब हम करेंगे उससे पहले मैं एक बार राउंड शेप बना के जरूर दिखाऊंगी. ओके, सो यहाँ पे यू कैन सी दैट मेरे पास, मैंने खोला नहीं है सो यू कांट सी, आई एम रियली सॉरी. सो यहाँ पे ये फिलो शीट्स है मेरे पास. फिलो शीट्स को फ्रॉम स्क्रैच बनाने की रेसिपी मैं बहुत जल्दी डालने वाली हूँ. ये रेडीमेड फिलो शीट्स है बट वेरी सून यू गाइज आर गोइंग टू गेट द रेसिपी फॉर होम मेड फिलो शीट्स जो मेरे इंस्टाग्राम पे डलेगी गाइज. ओके, सो ये रही फिलो शीट्स. नाउ फिलो शीट्स की सबसे खास बात ये होती है कि ये बहुत पतली है, जो हमारा हैंकरचिफ होता है उससे भी ज्यादा पतली है. ठीक है, सो हम सबसे पहले यहाँ पे दो फिलो शीट्स लेंगे. ठीक है, दो फिलो शीट्स लेनी है. अगर वो फट रही है कोई बात नहीं, इट्स ओके अगर वो फट रही है तो डोंट वरी. जस्ट अ सेकेंड, ये मेरी फिलो शीट्स थोड़ी सी दो पांच दिन पुरानी है इसलिए दे आर टेयरिंग अ बिट, बट इट्स ओके, डोंट वरी इफ इट्स टेयरिंग. ठीक है, बकलावा में फर्क नहीं पड़ता है अगर वो टेयर हो रही है तो. ठीक है, सो यहाँ पे मेरे पास दो शीट्स आ गई है. ओके, सो वॉट आई एम गोइंग टू डू राइट नाउ, सो ये रही मेरी दो शीट्स. ठीक है, एक शीट मैं साइड पे रख रही हूँ और एक शीट, ओके, हमेशा फिलो शीट को भी कवर्ड रखना है, कभी भी खुला नहीं रखना है. सो हियर सबसे पहले तो हमने जो यहाँ पे वॉलनट्स को क्रश किया है, ठीक है, सो इसके साथ में मैं थोड़ा सा पाउडर्ड शुगर मिलाऊंगी. ठीक है, थोड़ा सा पाउडर्ड शुगर. ठीक है, सो बिफोर आई डू दिस, यहाँ पे जो मेरे अखरोट है, जो जिसके, अच्छा बहुत बड़े बड़े पीसेस मत डालिए, वो टेयर करेगा आपके फिलो को. सो ये रहा, जो बड़े बड़े पीसेस उनको साइड पे हम चटनी में यूज करेंगे. सो हियर इसके अंदर आई एम गोइंग टू बी पुटिंग सम पाउडर्ड शुगर. ठीक है, ये शीट्स आर मेड ऑफ मैदा गाइज, ये शीट्स मैदा की बनी हुई है. सो ये रहा पाउडर्ड शुगर. ठीक है, सो ये पाउडर्ड शुगर मैंने मिक्स कर दिया है अखरोट के साथ में. ठीक है, सो हियर अच्छे से मिक्स हो गई है, इट्स लुकिंग ग्रेट. ठीक है, दिस इज परफेक्ट. ये ऑप्शनल है वैसे, अगर आप नहीं करना चाहते हैं आप इसको स्किप कर सकते हैं. ट्रेडिशनली क्योंकि अगेन अरबिक कंट्रीज में वॉलनट बहुत मिलता है इसलिए देर इज अ लॉट ऑफ यूज ऑफ वॉलनट्स इन बकलावा. ठीक है, सो काफी जगह पे वॉलनट्स यूज किए जाते हैं इवन ट्रेडिशनली. ओके, सो मैं यहाँ पे एक ब्रश यूज करूंगी. आई एम गोइंग टू बी ब्रशिंग दिस विद बटर. ठीक है, सो मेरे पास यहाँ पे बटर है, ये मेल्टेड बटर है. सो आई एम गोइंग टू बी ब्रशिंग दिस विद बटर, अच्छा जेनरस अमाउंट. ओके, बी लाइक जेनरस. ठीक है, सो डोंट वरी अगर ये ऐसे फोल्ड होती है तो इट्स फाइन. ठीक है, सो यहाँ पे मैंने ये ब्रश कर दिया है, लॉट्स ऑफ बटर. ओके, अब इसके ऊपर मैं ये डालूंगी वॉलनट एंड शुगर वाला जो मिक्सचर हमने बनाया है वो. ठीक है, थोड़ा सा स्प्रिंकल करना है इस तरह. गाइस बहुत यूनिक शेप दिखाने वाली हूं मैं आपको. ओके, ब्यूटिफुल. नाउ इसके ऊपर जाएगी हमारी सेकेंड फिलो शीट. ठीक है, सो ये हमारी सेकेंड फिलो शीट इस पर बैठ गई है, इसे हमें प्रेस करना है. ठीक है, नाउ इस पर हम डालेंगे अनदर लेयर ऑफ बटर. गाइज मैं वॉलनट रिपीट, जो मैं हमारे अभी मोमोज है उन्हें रिपीट करके आपको दिखाऊंगी, साथ ही साथ विल बी मेकिंग द वॉलनट अखरोट की चटनी. जब ये बेक हो रहा होगा तब करेंगे हम ये सारा कुछ. सो मैं इसके, आई विल जस्ट मेक दिस टू पीसेस.
आपको पूरी ट्रे भी बनाने की जरूरत नहीं है, यू नो, ये वाले शेप के साथ में. सो इसके ऊपर अगेन द वॉलनट शुगर मिक्सचर. शुगर ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते ना डालें, क्योंकि इसके ऊपर चाशनी भी आएगी. ओके, सो ये रहा, ये हो गया. नाउ कम्स द मैजिक. सो यहाँ पे मेरे पास एक स्टिक है, ठीक है. सो मैं क्या करने वाली हूँ, मैं एक स्टिक से इसे अब रोल करने वाली हूँ इस तरह. सो मैंने, अच्छा, टाइटली रोल करना है. सो गाइज, मैंने अभी तक इसका जो वीडियो है, फुल वीडियो, वो अपने इंस्टाग्राम पे भी नहीं डाला है. इसका सिर्फ एक स्निपेट है, तो आपको कुछ, मतलब यू गाइज आर द फर्स्ट पीपल हु आर गेटिंग टू सी दिस. ओके, ये हो गया इस तरह. नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी विल बी ब्रिंगिंग दिस टुगेदर, थोड़ा सा इस तरह. ओके, हमें इसे साथ में इस तरह, एंड वी विल बी मेकिंग अ सर्कल लाइक दिस. इजन दिस प्रिटी, ये देखिए, इजन दिस लुकिंग रियली ब्यूटिफुल. ओके, सो नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज, यहां पे मेरे पास एक ट्रे है. सो मैं ट्रे पे जो हमारा बकलावा है इसे रखूंगी. इसे बेक करने से पहले वी हैव टू पुट अगेन बटर ऑन इट. बटर, इसको आप टेंशन मत लीजिए, ये जब बेक होगा इट विल जस्ट टेक इट्स शेप, ठीक है. वो खुलेगा भी नहीं, वो बेक हो जाएगा तो क्रिस्पी हो जाएगा, इट विल बी फाइन. ओके, जस्ट लाइक दैट. इसे मैंने बटर से ब्रश कर दिया है. नाउ वी आर गोइंग टू बी पुटिंग इट टू बेक, बट बिफोर दैट डू यू गाइज वॉन्ट मी टू शो यू वन मोर, एक और बार आपको बना के दिखा दूं. सो आई जस्ट शो यू वन मोर ऑफ दिस, यू नो, ताकि यू गेट द हैंग ऑफ द शेप कि मैंने इसे कैसे बनाया है. इट्स वेरी ईजी, लाइक आई सेड, सबसे पहले आपको एक फिलो शीट चाहिए. ये मार्केट वाली फिलो शीट है, सो ये फ्रोजन मिलती है. अगर आपको फ्रॉम स्क्रैच बनानी है, नेक्स्ट वीक आई विल बी पुटिंग अ रेसिपी ऑफ दिस, इंस्टाग्राम के पेज पे जाएगी, सो यू कैन चेक इट आउट देयर. सबसे पहले ये रहा, ठीक है. सो पहली जो हमारी शीट है, इट्स ओके अगर वो फट रही है तो. गाइज डोंट वरी, अगर आपकी फिलो शीट फट रही है, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम. ओके, इट्स फाइन, थोड़ा सा आपका शेप बिगड़ेगा बट दैट इज स्टिल ओके, ठीक है. उसका मतलब ये नहीं है यू हैव टू लाइक थ्रो अवे योर फिलो शीट. ओके, ब्यूटिफुल. नाउ सबसे पहले हम इस पे लगाएंगे बटर. सो नाइस जेनरस अमाउंट ऑफ बटर. बटर इंपॉर्टेंट है बिकॉज वो आपकी फिलो शीट को क्रिस्पी करेगा, ठीक है. सो इट्स क्वाइट इंपॉर्टेंट. सो ये रहा, अमेजिंग. जो मैंने यहां पे ये वॉलनट प्लस शुगर का मिक्सचर बनाया है, इसको मैं इस पे स्प्रिंकल करूंगी इस तरह. लवली, इस पे जाएगी हमारी सेकेंड फिलो शीट. डोंट वरी अगर ये पीसेस ऐसे ऐसे रख दीजिए आप इसके ऊपर, बस कवर करना है, ठीक है, इस तरह. अगर वो ब्रेक हो रहे हैं, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम गाइज, ठीक है. इस पे हमारा सेकेंड लेयर ऑफ बटर. बटर अच्छे से लगाना है ताकि फिलो शीट्स आपकी क्रिस्प हो जाए, ठीक है. सो हियर इस पे जाएगा सेकेंड लेयर ऑफ द वॉलनट एंड शुगर मिक्सचर. गाइस, वॉलनट्स आर वेरी वर्सटाइल, आप इसे बहुत सारी रेसिपीज में यूज कर सकते हैं. कोफ्ते अगर बना रहे हैं तो कोफ्ते में फिलिंग कर सकते हैं वॉलनट्स की. यहाँ पे एक स्टिक यूज कर रही हूँ. दिस इज जस्ट जो हमारी जो ये अपने कबाब, ये पनीर टिक्का वगैरह बनाने की साटे स्टिक होती है ना, ये वो है. तो आप कोई भी पतली सी डंडी यूज कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि ये ही. आपके घर में अगर कोई पतली सी कोई भी डंडी हो, यू कैन यूज इट. सो हियर वी स्टार्ट, एकदम थिनली रोल करना है, और जितना ज्यादा आप उसको कॉम्पैक्टली रोल कर सकते हैं उतना ज्यादा अच्छा. ये लास्ट का पार्ट छोड़ देना है, इसको रोल नहीं करना है. अब हम इसे थोड़ा टुगेदर करेंगे इस तरह, ठीक है. फिर स्टिक को निकाल लीजिए.
just like that, bring it together and you are done. ये देखिए इस तरह. Isn't this looking beautiful? You know, now अब बहुत सारे pieces बना सकते हैं इस तरह इसके. Again, the second last step is brushing it with lots of butter. Okay, ये खुलता है, don't worry about it, it is fine. ठीक है, इसके ऊपर चाशनी भी जाएगी अभी तो. ठीक है, so brush it with a nice generous amount of butter. You can use any salted butter, जो भी आपके पास घर में है वो आप use कर सकते हैं, not a problem. ओके, सो जो भी मेरी लेफ्ट ओवर फिलो शीट है, ऑलवेज कीप इट कवर्ड, हमेशा उसको कवर्ड रखना है. एंड नाउ गाइस, दिस इज गोइंग टू गो इन द ओवन फॉर बेकिंग. ठीक है, सो मैंने अपना ओवन, आई एम गोना शो इट टू यू. सो हियर मैंने अपना ओवन 180 डिग्रीज पे सेट किया है. आई एम गोइंग टू बी पुटिंग दिस फॉर बेकिंग. सो हियर दिस गोज इन फॉर बेकिंग. ठीक है, हियर इट्स गेटिंग बेक्ड. I will show you my face till then. So hi guys, and so yeah, the baklavas are baking. Now I'm going to show you my steamer. So ye raha steamer. Steamer काफी time से on है. ये थोड़ा जुगाड़ू steamer है guys. ये मेरा इडली का steamer है. उसके नीचे मैंने एक मटका रख दिया है, just to create a height. क्योंकि मेरे पास momo steamer नहीं था. So yeah, this is like a nice जुगाड़ू steamer that I'm going to be using today. Now what we are going to do is, जो हमने यहाँ पे मोमोज बनाए हैं ये रहे, इसको हम स्टीम करेंगे. लेकिन बिफोर दैट आई हैड प्रॉमिस यू गाइज दैट मैं वो राउंड वाला शेप वापस दिखाऊंगी. सो आई विल शो यू द राउंड शेप एंड देन वी विल स्टीम दिस एंड मेक द अखरोट वाली चटनी. ओके, सॉरी फॉर माई मेसी हेयर. सो हियर मैं जो अपना राउंड वाला शेप है उसे वापस दिखाऊंगी आपको. सो हियर यस, आप बकलावा को गैस पे भी बना सकते हैं, कढ़ाई में. यू कैन बेक इट जैसे हम कढ़ाई में केक बेक करते हैं. जस्ट गो थ्रू द नो ओवन बेकिंग सीरीज. हमने उसमें बिना ओवन के कैसे आप बेकिंग कर सकते हैं वो कवर किया है. सो यू कैन यूज दैट मेथड एंड ऑल्सो मेक इट. ठीक है, सो आप वैसे भी आप उसे बना सकते हैं. सो ये रही मेरी फिलिंग. गाइज दिस फिलिंग इज सुपर डिलिशियस. मैं आपको बता नहीं सकती हूँ हाउ टेस्टी दिस इज. It is lots of walnuts, some paneer, some pyaz, some cabbage, adrak, hari mirch, lassan, salt and black pepper. Aur kuch bhi nahi hai iske andar. So I'm just rolling it out. I'm going to show you the round wala shape ek bar. Is there any shape you want me to repeat? Please let me know. I'll be happy to repeat it. आई होप यू गाइज आर इंजॉइंग दिस सेशन एंड ये आपके लिए वैल्यू एड है और कुछ नया सीखने को मिल रहा है आपको. बेकिंग टेम्परेचर इज 180 डिग्री सेल्सियस. बेकिंग टाइम एक्चुअली वेरी करता है. यू हैव टू बेक इट अंटिल जो ऊपर की स्किन है वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए. 15 से 20 मिनट तो मिनिमम लगेगा. कैन टेक अप टू 25 मिनट्स ऑल्सो. ठीक है, सो ओके, फिलो शीट्स कैन बी स्टोर्ड अप टू 1 week इन द रेफ्रिजरेटर. मैं फिलो शीट्स की रेसिपी डालने वाली हूं. बहुत ईजी है फिलो शीट्स बनाना. आप उसकी अगर रेसिपी फॉलो करेंगे यू विल बी एबल टू मेक रियली गुड बकलावाज एट होम विदाउट इट बींग एक्सपेंसिव. ठीक है, बिकॉज बाहर जो रेडीमेड बकलावाज है वो काफी महंगे होते हैं एंड यू कैन गेट लाइक होममेड बकलावाज एट 1/10 द कॉस्ट. ठीक है, घर पे आप इंग्रेडिएंट्स भी कंट्रोल कर सकते हैं. अच्छे इंग्रेडिएंट्स यूज करके यू कैन मेक इट. सो यहाँ पे मैंने इसे बेल लिया है. इट्स नाइस एंड थिन. आप देख सकते हैं मेरी उंगली फ्रॉम द बॉटम. सो हियर दिस गोज इन द सेंटर. ये जो फिलिंग है स्टेज इन द सेंटर. सेंटर में हो रखना है फिलिंग. राउंड वाला शेप मैं आपको दिखा रही हूं. हियर जस्ट कीप पिंचिंग
आप इसको प्लीट करके एक ही तरफ, ये हाथ मूव नहीं करेगा, सिर्फ यही हाथ मूव करता जाएगा, ठीक है? इस तरह आप यहां से पिंच कर करके इस तरफ बस डालते जाइए, ये बहुत इजी है। ओके, लास्ट जो प्लीट है वो थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है, बट ये हो गया। हियर दिस इज द नाइस राउंड शेप। ओके, सो नाउ दीज आर ऑल गोइंग टू गो फॉर बेकिंग, ठीक है, सॉरी स्टीमिंग, नॉट बेकिंग। सो आई एम गोइंग टू टेक यू टू द स्टीमर। सो ये रहा हमारा स्टीमर। स्टीमर एकदम हाई पे होना चाहिए स्टीम करते समय, ठीक है, हमेशा हाई पे होना चाहिए। नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज, यहाँ पे मेरे पास ये एक थाली है। सो हियर इस थाली को मैंने ग्रीस कर लिया है, यू नो, एंड अब इस थाली के ऊपर मैं अपने जो मोमोज है, अगर आप होल्स वाली थाली यूज करेंगे तो ज्यादा अच्छा है, बट मेरे पास वो नहीं है तो मैं ये यूज कर रही हूं ये। सो थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़िए दो मोमोज के बीच में, बिकॉज ये फैलेंगे। ओके, दिस विल एक्सपैंड, सो थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़िए। नाउ हियर ये रहा जो हमारा स्टीमर है। जैसे कि मैंने आपको बताया ये जुगाड़ू स्टीमर है, बबलिंग होना चाहिए। नाउ दिस गोज एट द इसके अंदर, इसको मैं कवर कर रही हूँ, एंड नाउ विल बी स्टीमिंग दिस फॉर 10 मिनट्स, 10 से 12 मिनट्स स्टीम करना है, ठीक है। सो मैं एक टाइमर लगा रही हूँ। ओके, सो हियर गाइस मैं एक टाइमर लगाने वाली हूँ 10 मिनट्स का, एक सेकेंड। ओके, अमेजिंग, मैंने एक टाइमर लगा दिया 10 मिनट्स का, वील चेक इट इन 10 मिनट्स। ओके गाइस, नाउ सो मोमो स्टीम हो रहे हैं, बकलावा यहाँ पे बेक हो रहा है, काफी ब्यूटीफुल लग रहा है, थोड़ा टाइम लेगा बकलावा तो खैर। नाउ व्हाट आई एम गोना डू इज वी गोना डू द स्पाइसी मोमो की चटनी। सी एज इंडियंस वी नो दैट वी ऑल लव यू नो हमारा खाना विद डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ चटनीज, लाइक चटनी इज द जान ऑफ द डिश, लाइक समोसा विदाउट चटनी इज नो समोसा, राइट? So what we are going to do is we are going to be making some super delicious spicy akhrot chutney which you can serve with your momos. Truly delicious. So I'm going to flip my camera and show you the chutney now. Chutney is super easy guys. Bahut asaan hai. So here these are the ingredients. Isi ke saath I have one more super important ingredient which is the chilies. तो ये जो है ये कश्मीरी, आपको दिखा रही हूँ मैं भी, ये कश्मीरी रेड चिलीज है, इसको मैंने भिगा दिया, इसके सीड्स निकाल दिए, भिगाने से पहले ही सीड्स निकाल दें, ठीक है। ये बिल्कुल भी तीखी नहीं है, ठीक है, सो ये बिल्कुल भी तीखा नहीं है चटनी, सॉरी ये चिलीज जो है ये बिल्कुल भी तीखे नहीं है। सो व्हाट आई हैव डन इज यहाँ पे आई हैव वन टोमेटो, टोमेटो की स्किन मैंने निकाल दी है, ठीक है। स्किन निकालने के लिए ब्लांच करना है, ब्लांच का मतलब है गर्म पानी में एक क्रॉस बना के यू हैव टू पुट इट इन हॉट वाटर। सो हियर सम गार्लिक, नॉट टू मच, अ लिटिल बिट ऑफ जिंजर, ग्रीन चिली टू मेक इट स्पाइसी, ठीक है। लेकिन द मैजिक इंग्रेडिएंट इज स्टिल अखरोट, बिकॉज अखरोट इसे कंसिस्टेंसी देगा, लिक्विड ही नहीं बनाएगा, एंड इट विल बी सुपर डिलिशियस। लाइक आई सेड, वेरी इजी, हम इसे सिर्फ ब्लेंड करेंगे ऑल टूगेदर। सो ये रहा मेरा मिक्सी, आई वॉन्ट बी वेरी आलसी, आई विल कट द टमेटो इन टू स्मॉलर पीसेस ताकि एक बड़ा टमेटो ना रह जाए। सो सबसे पहले हम टमेटोज डाल रहे हैं, ये जो मेरी चिली है चिलीज डाल रहे हैं, ठीक है। हरी मिर्च को थोड़ा तोड़ के डाल रहे हैं इस तरह, ठीक है। गार्लिक को भी थोड़ा कट देती हूँ मैं, डोंट कट इन योर हैंड, ठीक है। एंड नाउ द जिंजर ऑल्सो गोज इन, ठीक है। पुट एवरी थिंग इन, थोड़ा सा नमक डाल दीजिए ब्लेंड करते वक्त ही, इसी को मैंने नमक डाल दिया इसमें, थोड़ा सा विनेगर टू मेक इट खट्टा, सो जस्ट अ लिटिल बिट ऑफ विनेगर, रेगुलर व्हाइट विनेगर है ये, ठीक है।
सबसे पहले आई विल बी ब्लेंडिंग दिस अप एंड देन आई विल बी एडिंग द अखरोट एंड ब्लेंडिंग इट वंस अगेन. सो गाइज थोड़ी सी आवाज होगी बिकॉज ऑफ द मिक्सर ग्राइंडर, बट येस आई विल बी ब्लेंडिंग दिस एंड ब्रिंगिंग इट बैक वेरी सून. ओके सो हियर यू कैन सी ये सेमी ब्लेंड हो गया है. नाउ टू दिस आई एम गोइंग टू बी पुटिंग द अखरोट. सो सबसे पहले तो मेरे पास जो बचा हुआ अखरोट पाउडर जो मैंने किया था पहले तो वो डाल रही हूँ, ठीक है, जो बाकी की रेसिपीज में हमने यूज किया, ठीक है. इसी के अलावा अ नाइस हैंडफुल ऑफ वॉलनट्स, ठीक है, पुट सम वॉलनट्स. नाउ ब्लेंड इट वंस अगेन, यू विल सी द कलर विल चेंज, इट विल बी सुपर नाइस, ठीक है. इसे हम फिर से एक बार ब्लेंड करेंगे. ओके सो दिस इज रेडी. यू लाइक आई सेड, मैंने आपको बताया था कि जैसे आप अखरोट डालेंगे तो अखरोट इसको एक बाइंडिंग देगा, थिक बनाएगा. एंड हियर यू कैन सी दैट यू हैव अ नाइस स्पाइसी अखरोट चटनी विच इज रेडी. दिस टेस्ट सुपर डिलिशियस. इसके अंदर कुछ भी नहीं डाला है, नो अजीनोमोटो, नथिंग, जस्ट प्योर गुडनेस. सो दिस इज रेडी, इसे हम साइड पे रख लेते हैं. चटनी रेडी है, मोमोज स्टीम हो रहे हैं, मोमोज में बस 5 मिनट और बचे हैं, ठीक है. बकलावा बेक हो रहा है, काफी अच्छा लग रहा है बकलावा भी. नाउ इसके अलावा इफ यू गाइज हैव एनी क्वेश्चंस, आई एम हैप्पी टू टेक ऑल द क्वेश्चंस नाउ. अब मैं फ्री हो गई हूँ, सो नाउ यू कैन आस्क मी ऑल योर क्वेश्चंस अगर मैंने कुछ मिस कर दिया है तो. सो या द कलर ऑफ द चटनी इज वेरी नाइस. Here you can see it's a nice bright orangey color, looks very good. You know momos also. Okay, मैं तब तक जब तक ये सब steaming चल रहा है मैं एक बार momos का जो dough हमने बनाया है उसका process I will repeat once again. ठीक है, so जो momo की चटनी जो momo का skin है wrapper उसको बनाने के लिए जो liquid component है in this case हमने you know we have used beetroot here. सो इसको यूज करने के लिए वी हैव यूज विनेगर. सो बीटरूट के पहले प्यूरे बनाना है, 50 ग्राम्स ऑफ इक्वल लेना है, जितना लिक्विड उतना फ्लावर इन टर्म्स ऑफ ग्राम्स. ठीक है, ग्राम्स कप्स अलग होते हैं, ग्राम्स में आपको इक्वल लेना है. व्हेन आई से कप्स, कप्स का मतलब होता है मेजरिंग कप्स, ये वाले जो बेकिंग के मेजरिंग कप्स होते हैं वो. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द टी कप्स, ठीक है. इसकी एग्जैक्ट रेसिपी मैं कुकपैड पे डालूंगी तो आपको कुकपैड पे मिल जाएगी, इंस्टाग्राम पे भी मेरा आप चेक कर सकते हैं. ओके जानवी, द रॉ टमेटो विल टेस्ट वेरी नाइस. ओके इट विल टेस्ट रियली रियली गुड. ओके दीपा जी, यस विनेगर कैन बी रिप्लेस्ड विद लेमन, कोई भी सार शीट आप यूज कर सकते हैं, ठीक है. ओके सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट द मोमो स्किन. मोमो स्किन के लिए एग्जैक्ट क्वांटिटी लेनी है, पहले लिक्विड को गर्म करना है और गरम गरम के अंदर आपको फ्लावर डालना है. आई हैव टू मिक्स इट, ठीक है. आफ्टर मिक्सिंग इट ऑटोमेटिकली इट विल कम सॉफ्ट. ओके सो इट विल बिकम फाइन, ठीक है. सो दैट एंड देन व्हाट यू नीड टू डू इज उसको कवर नहीं करना है एंड देन यू रोल इट एंड यूज इट. ओके अबाउट फिलो शीट्स, यस फिलो शीट्स आर मेड विद मैदा, दे आर बेसिकली वेरी वेरी थिन मैदे की रैपर्स, ठीक है. उसको बेलने के लिए व्हाट यू हैव टू डू इज आप एक डो लगाइए, बहुत पतला डो, बहुत लाइक बहुत सॉफ्ट डो नहीं होना चाहिए, बहुत स्टिफ भी नहीं होना चाहिए, लेकिन डो के अंदर थोड़ा सा सॉल्ट थोड़ा सा विनेगर भी डलता है और उसके बाद उसका बेलिए. बेलते वक्त यू हैव टू पुट कॉर्नफ्लावर बीच बीच में, ठीक है, और दो तीन शीट्स को एक के ऊपर एक लेयर करके बेला जाता है ताकि आपको एकदम पतला मिले, ठीक है. सो बट इसकी एग्जैक्ट रेसिपी मैं पोस्ट करूंगी सो यू विल गेट इट. फिलो शीट्स जैसे जो हमारी समोसे की पट्टी होती है उससे काफी पतला होता है, ठीक है. तो फिलो शीट्स आर वेरी वेरी थिन,
बहुत ही पतली होती है, इट्स ऑलमोस्ट लाइक हैंकरचिफ। इनफैक्ट जो टिश्यू पेपर होता है पतला वाला घर के अंदर, जो फेस फेशियल टिश्यू जिसको बोलते हैं, उससे भी पतला होता है। सो यू कैन इमेजिन हाउ थिन इट इज। ठीक है, सो आप वो यूज कर सकते, बना सकते हैं घर में, बहुत मुश्किल नहीं है, यू कैन डू इट। इसकी रेसिपी मैं डालूंगी। ओके ओके नाउ ओके ज्योति, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने बोला है, स्पिनिच के कलर को रिटेन करने के लिए कैन यू पुट विनेगर? नो, स्पिनिच के कलर को रिटेन करने के लिए एक पिंच सोडा डालना है। ठीक है, यू हैव टू पुट सोडा। ठीक है, कैरेट जूस यस आप यूज कर सकते हैं, कैरेट जूस के कलर को भी रिटेन करने के लिए यू कैन जस्ट पुट अ लिटिल बिट ऑफ विनेगर। ओके, जस्ट अ लिटिल बिट ऑफ विनेगर। सो ओके सॉरी गाइज, आई नो आई हैव नॉट बीन स्टैंडिंग स्टिल, सॉरी। ओके आस्था जी, येस यू कैन स्किप द गार्लिक इन द चटनी, दैट इज फाइन, यू कैन, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। एंड या नाउ व्हाट, ओके मोमोज की फिलिंग आई एम गोइंग टू रिपीट वंस अगेन, सो इट्स लॉट्स ऑफ अखरोट विच इज वॉलनट्स, आई हैव यूज कैलिफोर्निया वॉलनट्स बिकॉज आई रियली लाइक देम एंड दे स्टे लॉन्गर देन एनी अदर वॉलनट। इसके अलावा आई हैव पुट पनीर, थोड़ा सा अनियन, थोड़ा सा कैबेज, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन, सॉल्ट एंड पेपर, दैट्स ऑल दैट आई हैव यूज्ड। ओके संपदा जी, जो लजानिया की शीट्स होती है ना, वो बहुत थिक होती है, पास्ता इज वेरी थिक, सो यू कांट यूज इट, प्लीज डोंट यूज दोज। आई विल बी शेयरिंग अ रेसिपी फॉर फिलो शीट्स, बहुत ईजी है घर पे बनाना, यू कैन मेक इट एट होम। ओके सो दैट एंड the baklavas are baking really well, I'm going to show it to you here, they are starting to become a little golden, thoda sa aur golden hona chahiye, abhi nahi hua hai enough, so we'll be baking it further down. In the meanwhile hum momos ko check karenge, so I'm going to take you to the momos and it's 10 minutes and let's check out the momos. So hamara timer bhi bolne laga hai, so here like I said color fade to hoga but it is still क्वाइट ब्राइट एंड पिंक। ठीक है, ऐसा तो नहीं है दैट पूरी तरीके से द कलर हैज डिसअपियर्ड। ओके सो सॉरी टाइमर इज अप, आई एम गोइंग टू ब्रिंग द मोमोज हियर, सो आई एम जस्ट गोइंग टू डॉक द फोन, आई विल ब्रिंग द मोमोज हियर सो दैट यू गाइस कैन सी इट। You can see that the momos are ready. So, जैसे कि मैंने आपको बोला, see we don't want the color to completely disappear. Obviously there will be some change, but color completely off नहीं होना चाहिए. And here you can see that the momos are looking very nice. The way to know कि momos पक गए हैं, you will see जो skin है हल्की सी transparent हो जाएगी. Okay? So transparent हो जाएगी. That is when you know that the momos are ready. Now what we are going to do is we are going to be plating these momos up. So we are going to plate these momos up. इसे plate करना बहुत आसान है. What I am going to do is spring onions use करेंगे हम. So spring onions. Actually मैं dill डालूंगी आज. I always use spring onions. So I have some spring onions and I have some dill. So here, see नीचे से फटे भी नहीं है, एक भी मोमो फटा नहीं है. So here, I'm just putting three momos here. इसके ऊपर I'll be putting some sesame seeds. So black and white sesame seeds आप डाल सकते हैं, whatever you like. So here some sesame seeds. आप dill या फिर spring onions use कर सकते हैं, मेरे पास दोनों हैं. So actually I'll just put some spring onions. So here I have some spring onions. बिफोर दैट वॉट आई एम गोइंग टू डू इज जो हमारी चटनी है उसको मैं इस पर थोड़ा सा स्विश कर दूंगी, एंड बाई स्विश आई मीन एक बस
थोड़ी सी चटनी यहाँ पे लेकर इस तरह, here and a little bit here. So some chutney goes in here and some spring onions. So आप इसे अच्छे से प्लेट भी कर सकते हैं इस तरह, नहीं भी करना चाहे तो इट्स ओके, इट्स अप टू यू. ठीक है, सो दिस इज रेडी, द चटनी इज रेडी, द मोमोज आर ऑल्सो रेडी. नाउ द लास्ट थिंग इज आर बकलावा, सो आई एम गोना शो यू द बकलावा एज वेल. सो यू कैन डू वन मोर थिंग टू द बकलावास, मैं आपको एक और चीज दिखाऊंगी अबाउट द बकलावा. सो मोमोज के क्वेश्चन आई विल टेक अ लिटिल लेटर. वंस अगेन आई एम गोना टेक द बकलावास आउट एंड डू समथिंग विच यू कैन डू टू. सो हियर बकलावास अभी पूरे गोल्डन नहीं हुए हैं, थोड़ा बाकी है. वट वी आर गोइंग टू डू इज आई एम पुटिंग सम चॉकलेट. ठीक है, सो हीट से जो चॉकलेट है वो मेल्ट हो जाएगी. ठीक है, नहीं भी होगी तो एटलीस्ट सम चॉकलेट का फ्ले, ओ सॉरी ऑलरेडी मेल्ट होने लग गई है, गर्म है इसलिए. सो हियर आई एम पुटिंग चॉकलेट इन द सेंटर लाइक दैट एंड इसे वापस अवन में डाल देंगे. ओके, सो सेंटर में थोड़ी सी चॉकलेट आ जाएगी एंड देन वी विल गार्निश इट विथ सम वॉलनट्स. ओके, सो बस लास्ट 5 मिनट्स और हमारे बकलावा की बेकिंग एंड वी आर डन. नाउ आई विल टेक ऑल योर क्वेश्चंस. आई एम गोना शो यू द मोमोज वंस अगेन. आंदी इज लुकिंग वेरी ब्यूटिफुल, दे आर राइट. ओके, बेकिंग टाइम रूनू जी, बेकिंग टाइम वेरी करता है. मैं आपके सामने ही बेक कर रही हूँ, लेकिन व्हाट हैपेंस इज बेकिंग टाइम वेरीज फ्रॉम अवन टू अवन. हमें इसे तब तक बेक करना है जब तक ये ऊपर से गोल्डन ना हो जाए, गोल्डन ब्राउन ना हो जाए. ठीक है, हमें तब तक बेक करना है. नाउ कमिंग टू द अदर क्वेश्चंस, स्पिनिच का. स्पिनिच प्यूरी को स्टेबलाइज करने के लिए आप उसके अंदर हल्का सा एक पिंच बेकिंग सोडा डालेंगे, नॉट विनेगर, विनेगर किल कर देगा उसे. सो प्लीज डोंट पुट विनेगर, प्लीज पुट बेकिंग सोडा. एंड डज एनीबडी ऑफ यू वॉन्ट टू कम ऑन कैमरा एंड से हाई, सो वी कैन ट्राई टू ब्रिंग, लेट मी सी हाउ. ओके, सिमरन मंदर जी, वुड यू लाइक टू कम एंड से हाई. ओके, आई डोंट नो हाउ टू डू इट एक्चुअली, सो आई डोंट नो हाउ टू डू इट एक्चुअली. ओ या, आई कैन प्रिया जी, आई कैन ब्रिंग यू ऑन कैमरा. सॉरी श्रेया जी, आई कैन. ओके, आई एम ट्राइंग टू एड यू श्रेया जी, सो यू विल हैव टू एक्सेप्ट इट एंड जस्ट ज्वाइन द सेशन. सो या, द बकलावास आर क्वाइट ईजी. बकलावास में अगर आपको चॉकलेट नहीं डालनी है तो आप कुछ भी डाल सकते हैं, नट्स डाल दीजिए, नो प्रॉब्लम, यू कैन जस्ट पुट नट्स. श्रेया जी, आई एम ट्राइंग टू एड यू. ओके, वी विल ट्राई अगेन. श्रेया जी, यू मस्ट हैव गॉट एन इन्विटेशन, सो इन केस यू वॉन्ट टू ज्वाइन यू कैन. सो या, गैस में बेकिंग टाइम मैं बताऊंगी. लो फ्लेम पे पहली बात तो जो आपका ऊपर का ढक्कन होता है वो मेटल का होना चाहिए. बेकिंग टाइम करीबन 20 मिनट, 15 से 20 मिनट मिनिमम, उतना तो बेकिंग टाइम लगेगा ही. सो दैट मच टाइम यू नीड. पालक में लेमन जूस डाल सकते हैं, नहीं, लेमन जूस से पालक थोड़ा फेड हो जाता है. आप लेमन जूस के जगह आप उसके अंदर थोड़ा सा एक पिंच सोडा डालिए. वॉलनट्स, यस, मैं थोड़े से रोस्टेड ही रखती हूँ बिकॉज कई बार यू नो, अगर आप रूम टेम्परेचर पे रखते हैं तो कई बार यू नो रैंसिड स्मेल आती है. हालांकि कैलिफोर्निया वॉलनट्स में वो भी नहीं आती है, बट यू कैन ऑलवेज कीप वॉलनट्स रोस्टेड. मैंने कच्चे वॉलनट्स यूज किए हैं. थैंक यू प्रिया जी. यस,
Prerita ji, you can use whole wheat flour in momos. It's not a problem. You know, you can. So, Deepti ji, you know, cake baking mein colors ke alawa, it's difficult, you know, because baking mein temperature itna high hota hai, it's very hard to get that kind of bright color. And I have still not found out ki aap kya use kar sakte hai. But definitely, pink color ke liye beetroot puree works very well. I always use beetroot puree for, matlab, jahan jahan ho sakta hai. Okay, Hetal ji, જે તમારું બીટરૂટ પ્યુરે છે એમાં ધ વિનેગર હેઝ ટુ બી વેરી લિટલ લાઈક એક બીટરૂટ માટે યુ નો હાફ અ ટીસ્પૂન જેટલો સો ઓનલી હાફ અ ટીસ્પૂન યુ હેવ ટુ પુટ વિનેગર ઓકે બીટરૂટ પ્યુરે માટે વોટ યુ નીડ ટુ ડૂ ઇઝ જસ્ટ પ્રેશર કુક બીટરૂટ એન્ડ દેન યુ જસ્ટ પુટ ઇટ ઇન સાઇડ યુ નો લાઈક બ્લેન્ડ ઇટ પીલ કરકે ઓકે સો સુમનજી બકલાવા રેસીપી વેરી ઇઝી યુ કેન વોચ ધ રીકેપ ઇસ એપિસોડ કા એન્ડ For all of you who are not on Instagram, please come to Instagram. Instagram has lots of exciting things going on. And I put lots of recipes on Instagram. I put every day. So, and we can stay connected on Instagram as well. My Instagram handle, you can search with my name, Neha Deepak Shah. If you type Neha Deepak Shah, you can just find me. There's only one Neha Deepak Shah in this world, probably. So, but yeah, it is pretty simple. Okay, now I'm going to remove this baklava out. Okay, it's almost ready. I'll be showing it to you. Sorry, I'm just here. I'll be docking this up once again. I'll remove the baklava out. Okay, amazing. Fabulous. This is ready. See, now you can see that my chocolate has melted. ठीक है तो मैं इसको जस्ट ऐसे ही थोड़ा सा स्प्रेड कर रही हूं मेल्ट हो गया है तो जस्ट टू गिव इट अ नाइस सेंटर पूरा भर जाए मेरा इट्स वेरी हॉट ओके आई एम गोइंग टू बी गार्निशिंग इट विथ सम रोज पेटल्स एंड वॉलनट्स I'm going to put some rose petal also on this. I'll bring it. So here, I have these rose, baby rose buds. Isn't this looking really pretty now? So guys, I hope you all enjoyed this session and I am really excited to see a lot of you making these. Now you need to cool this down. ठीक है पहले तो इसको cool करना है हल्का सा and then you can put a little bit of sugar syrup on this. Okay, a little bit of sugar syrup can go on this. So I have some sugar syrup that I have made. It's a nice thick sugar syrup. It can't be very patla guys. Agar patla hoega, to not possible. Okay, then your baklava will become soggy. So after like 5 minutes, I'll be brushing some sugar syrup on this. And yeah, I just hope this session was useful and you guys enjoyed it. Thank you all for watching. Thank you California Walnuts for making this happen. Before I sign off, I'm going to tell you that we have a contest coming up very soon. It is a super nice contest. Okay, all of you are going to win lots of prizes. We are going to have 50 winners. I'm super excited about it. And we'll be announcing the contest very soon. So please stay tuned. And I hope to see you guys again very soon. So take care and stay safe, stay healthy. Eat lots of healthy food. Add walnuts into your diet. I truly say and I truly believe this that a handful of walnuts can make every day healthy. So please do it. It is something that I do. If you do, it'll all be nice. So take care. Bye bye guys. See you. See you. See you. Bye bye. And for all of you who are not
check who are not following me on Instagram, please check out my Instagram page, that is Neha Deepak Shah. Okay, so please do check it out. Bye, take care.